Hello buddies, our today's word is dismantle, which meaning is break a thing into pieces. Its synonym are destroy or demolish. In Hindi, तहस नहस करना या फिर ध्वस्त करना और टुकड़े टुकड़े करना. To remember this word, the mnemonic is dismantle. आदमी कार के टुकड़े टुकड़े कर रहा है. डिसमेंटल आदमी से आप इस वर्ड डिसमेंटल को याद कर सकते हैं. हेयर इज द एग्जाम्पल. डिसमेंटल गाय इज डिसमेंटलिंग द कार. बिलो इज द विजुअल ऑफ द सेंटेंस. हेयर इज द अनदर एग्जाम्पल. दीपक चहर डिसमेंटल्ड केकेआर's टॉप ऑर्डर. मीन्स दीपक चहर ने केकेआर के टॉप ऑर्डर को तहस नहस या फिर ध्वस्त कर दिया. To learn more vocabularies, don't forget to subscribe to my channel. Go on buddy. Thank you.